हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 11T के बारे में। और आज हम बात करेंगे इसके साउंड्स प्रॉब्लम के बारे में कि अगर आप लोगों को साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आती है तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, तो साउंड प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सबसे पहले क्या करें, देखिए प्रॉब्लम के बारे में समझते हैं हम। दो कंडीशन से प्रॉब्लम आ सकती है। एक हो सकता है सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम, दूसरा हो सकता है हार्डवेयर की प्रॉब्लम। हार्डवेयर में क्या होगा, हो सकता है स्पीकर ही खराब हो गया होगा साउंड वाला, जिसकी वजह से इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है। उसको फिक्स करने के लिए जाहिर सी बात है आप लोगों को फ़ोन को अपने सर्विस सेंटर भेजना पड़ेगा या फिर टेक्नीशियन को दिखाना पड़ेगा। एंड अगर सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम होगी तो सबसे पहले क्या करें, आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करें। काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अगर फिर भी बात नहीं बनती तो आप लोग सेटिंग्स ओपन करें, अपने फ़ोन के अबाउट फ़ोन पे क्लिक करें और अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो फ़ौरन आप लोग उसको अपडेट करें। हो सकता है सॉफ्टवेयर में साउंड से रिलेटेड कुछ बग होगा तो बग फिक्स हो जाएगा, तो आप लोगों का साउंड प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा। और अगर कुछ गलत एक्टिविटी हुई होगी सेटिंग्स में तो सेटिंग्स को आप लोग लॉन्ग प्रेस करेंगे, इसके ऐप इन्फो पे जाएंगे, डाटा क्लियर करेंगे। इसका डाटा क्लियर करने में क्या होगा कि अगर कोई भी गलत एक्टिविटी हुई होगी तो वो डिफ़ॉल्ट हो जाएगी और आप लोग की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। इस टाइप से आप लोग अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को बहुत आसानी से फिक्स कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।